एक दिन जन्नत अपने कदमों में होगी, एक दिन दुनिया में अपना भी सिक्का चलेगा। जेब में एक पैसा नहीं है, और ये है कि बड़े बड़े ख्वाब बनाते रहते हैं। वेरी गुड। अरे जेब खाली हो तभी तो सपने देखने चाहिए, तभी तो जेब भर जाने के बाद उन सपनों को सच किया जा सकता है मेरे भाई, है ना चाचा? गुड। और देखिए चेहरे पर एक लाइन नहीं है फिक्र की, एक लाइन। साला तू अलग आदमी बन जाता है। सही बात है, हारने का डर और जीतने की उम्मीद, इन दोनों के बीच जो एक टेंशन वाला वक्त होता है ना, कमाल का होता है। लेकिन तू नहीं समझेगा। अरे क्या हारता हारता रट्टे जा रहा है यार, जो हारता है वही तो जीतेगा मतलब जानता है। और आज साला